हाउ टू फिक्स Realme एंड Oppo नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, कई बार दोस्तों क्या होता है, हम जब भी नोटिफिकेशन कोई रिसीव करते हैं तो उसमें नोटिफिकेशन साउंड बिल्कुल नहीं होते हैं। ठीक है, तो हमें दोस्तों कुछ सेटिंग्स जो है वो चेक करना होता है अपने मोबाइल पे। सारे साथ दोस्तों नोटिफिकेशन के रिलेटेड आपको सेटिंग्स भी करना होगा। ठीक है, सेटिंग्स चेक करना है और सेटिंग्स करना है तो डिफरेंट बात है यहाँ पर। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, मैं आपको कंप्लीट सेटिंग शो करके बताऊंगा इस वीडियो के अंदर पे, ताकि आपका जो प्रॉब्लम है डेफिनेटली सॉल्व हो जाए। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है, वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज सेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व करने का तरीका। तो दोस्तों आप सबसे पहले तो ये चेक करें कि आपके मोबाइल पे, ठीक है, कोई भी साइलेंट वाइब्रेशन मोड वो सब नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर दोस्तों वाइब्रेशन मोड इनेबल है तो साउंड नहीं आएगा, अगर साइलेंट है तो भी साउंड नहीं आएगा। तो ये सब आपको चेक करना है। और आपका जो रिंग वॉल्यूम है, ठीक है, रिंग वॉल्यूम मिडल वाला है तो उसको आप ऑन करके ही उसको आप इंक्रीज़ कीजिए। ठीक है, तो चलिए मैं आपको सेटिंग पर जाके बता देता हूँ क्या क्या आपको करना है। सेटिंग आ गया है तो सेटिंग पर जाके साउंड एंड वाइब्रेशन को ओपन करना है और उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शंस। ठीक है, एंड आपको मिलेगा डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, उसमें जाना है। नोटिफिकेशन जो है अगर आप नॉन पे सेट कर रखा है तो आपको नोटिफिकेशन साउंड नहीं आएगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर करना क्या है, आपको कोई भी एक नोटिफिकेशन जो कि ज़ोर से साउंड करते हैं कुछ इस प्रकार से आपको सेट कर देना है। सेट करते ही दोस्तों आपका नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व। ठीक है, तो इस तरीके से आप डायरेक्टली नोटिफिकेशन प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों साउंड सेट कर दिया लेकिन अभी भी आपको मान लीजिए व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन साउंड आ ही नहीं रहा है। ठीक है, तो आपको करना क्या है, आप दोस्तों उसके लिए अपना जो मोबाइल है उसमें थोड़ा सा नीचे और जाएंगे तो आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट। तो ऐप मैनेजमेंट पर जाते हुए आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो जाके दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या होगा मैं आपको बता देता हूँ। ऐप लिस्ट को ओपन करना है एंड यहाँ पर हमने व्हाट्सएप का एग्जांपल लिया है तो व्हाट्सएप पर जाते हुए हमें इस प्रकार से कुछ सेटिंग करना है। ठीक है, देखिएगा मैनेज नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है। उसमें क्लिक करते ही दोस्तों आपको मिलेगा कुछ इस प्रकार का इंटरफेस। तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा अलाउ नोटिफिकेशंस। तो अलाउ नोटिफिकेशंस पर जाते हुए आपको क्या करना है, नोटिफिकेशंस को ऑन कर देना है। ठीक है, और जितने भी यहाँ पर नोटिफिकेशन है सबको ऑन करना है ताकि आपको नोटिफिकेशंस का कोई भी प्रॉब्लम ना रहे। साथ ही साथ यहाँ पर कोई एक ऑप्शन तो सेलेक्ट करके आपका होना ही चाहिए। ठीक है, नो पेज को सेलेक्ट मत कीजिएगा, नंबर सेट कर दीजिए, अच्छा रहेगा। और उसके बाद चेक करके देखिए आपका नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व्ड। नोटिफिकेशन भी शो होगा, नोटिफिकेशन साउंड भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पे अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं किया है तो मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करते हुए अपना जो प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है दोस्तों तरीका जिसके मदद से आप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।